पद्माभ्यंग के बारे में ज्यादा लोग बात क्यों नहीं करते? सीरियसली, ये सबसे आसान बेड टाइम रिचुअल है। मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसे आज रात क्यों ट्राई करना चाहिए। सोने से पहले अपने पैरों पर थोड़े से गर्म तेल से मालिश करें। यह आपको रिलैक्स करने में मदद करता है, एंग्जाइटी को पिघला देता है और आपके वात को भी बैलेंस करता है। आयुर्वेद इसे नर्व्स शांत करने का तरीका कहता है। ट्रस्ट मी, आप एक बच्चे की तरह सोएंगे। आज रात पद्माभ्यंग को ट्राई करें और हमारे आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स अमृतरस कफ सिरप और अल्का टूथ पाउडर को ट्राई करना न भूलें। ये Amazon पर उपलब्ध है।